हेलो गाइस, आज के ब्लॉग में मेरा फिर से स्वागत है। आज यार भाई बाहर देखो कितनी बरसात हो रही है यार। आरएस ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। बाहर देखो यार, बरसात देखो आप कितनी तेज हो रही है यार। देखो भाई, ये देखो भाई कितनी तेज बरसात हो रही है यार। ये देखो मौसम पूरा वाइट वाइट हो गया। आपको हमारा ब्लॉग अच्छा लगता है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। यार हम इतनी मेहनतें बनाते हैं, आप लाइक नहीं करते हो यार। भाई देखो बरसात हो रही है यार, तो सुबह पहले उठा और ये देखना पड़ गया यार। ये देखो भाई, ये वो कीड़ा दौड़ा है भाई, इसके अंदर कीड़ा। नहाते हुए हम दिल गार्डन गार्डन हो रही है कीड़े का। भाई ये देखो यार, मंदिर में भी आरती हो रही है, आवाज़ आ रही होगी आपको थोड़ी थोड़ी। ये देखो भाई, मौसम देखो आप कितना भयंकर हो रहा है यार। यार मौसम देखो, ये देखो भाई बादल देखो काले काले, पूरा एकदम काला काला मौसम हो रहा है। ये देखो भाई, इसमें देखो यार भाई, कोने के अंदर क्या पड़ा है यार। भाई देखो कोने के अंदर क्या पड़ा है। ये देखो भाई, सुबह पहले उठने के बाद ये मौसम हो रहा है। तो आज आप हो थोड़ी ये देखो भाई क्या मौसम हो रहा है। ये देखो भाई, देखो भाई, ये देखो भाई, वो देखो पानी कितना बह हो रहा है। ये देखो भाई, पानी देखो भाई कितना बह हो गया यहाँ पे। ये देखो मौसम देखो आप, तो दिल गार्डन गार्डन हो रहा है इस मौसम को देख के। बाल भी बहुत तेज चल रही है, ठंडी ठंडी, और मैं भी एकदम तेजी में आ रहा है। ये देखो भाई, फसल ख़राब हो गई यार हमारी। भाई आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए यार भाई। आप मिलेंगे आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक लिए बाय, टाटा सी।